खांसी, ऐसी खांसी जो बच्चे या सियाने किसी को भी हो, सिर्फ एक बार खांसता हो। जैसे बैठे हैं ये हमने 2 बार खेल, लेकिन वो लोग एक बार खेल, फिर थोड़ा देर रुकेंगे, फिर तो इस तरह की जो सिंगल बाउट खांसी होती है, उसके लिए हमारे यहाँ होम्योपैथ में एक दवा सिंगल मेडिसिन कैलकेरिया कार्ब से सिंगल बाउट की खांसी बिल्कुल समाप्त हो जाती है।